एक दिन ना मैं ऐसा घर बनाऊंगी जहाँ दिखाने की चीजें भले कम हो मगर कोनों में पौधों की जगह जरूर होगी। सुबह की धूप अंदर और बाहर पेड़ों की छाया दिखेगी। जिस घर में झगड़ों का शोर नहीं होगा, सुकून जहाँ खो नहीं जाएगा। दोपहर जो रात के डर से नहीं थामेगी और बिस्तर पे आंसू की नहीं फिर आराम की अंगड़ाइयाँ ली जाएगी। उस घर में भले अयाशी की चिड़िया ना पले मगर सुकून ना बेशक हाजिर होगा। भले महंगे फल ना मिले मगर रोटी मुस्कुरा कर निगली जाएगी। दीवारें फिर मेरी चीखेगी नहीं चहकेगी। एक दिन मैं ऐसा अपना घर बनाऊंगी। एक दिन मेरा अपना घर।